मैं चाहता हूँ तुम इस पेड़ को एक झटके में काट दो। ये कम से कम 1 फुट चौड़ा होगा, ये नामुमकिन है। समझिए, ये पेड़ नहीं, ये वो है जिससे आप तहे दिल से नफरत करते हैं। तो बताइए मिस्टर लिंकन, किससे नफरत करते हैं? मुझे जैक बार्ट से नफरत है। तो मार डालिए उसे। जाहिर है आपको उससे इतनी नफरत नहीं है। मुझे बताइए किस बात से नफरत है? इस बात से कि मेरी माँ को मुझसे छीन लिया गया। ठीक है, ये काफी नहीं है। मुझे नफरत है इस बात से कि हम डर गए थे, और ये कि मेरी माँ और पिता, वो सब जिन्हें हम जानते थे, सब डर कर जीते थे। बेकार। मुझे नफरत है कि तब मैं छोटा था और कमजोर भी, और ये कि आप नाकाम रहे उन्हें बचाने में, और ये कि आपने उन्हें मरने के लिए छोड़ दिया। ताकत लिंकन, सिर्फ असली ताकत नफरत से नहीं बल्कि सच्चाई से आती है।